कश्मीर। कश्मीर काव्य के कवि वीरेंद्र मिश्र जी का जन्म सन 1933 में मरेन में हुआ था और उनका निधन 1999 में हुआ था। गीतम, अविराम, अचल, मधुवंती, लेखनी, बेला इनके मुख्य काव्य संग्रह हैं। कश्मीर काव्य में कश्मीर के सौंदर्य एवं संस्कृति का परिचय कराया है। जहाँ बर्फ की राजकुमारी खोई है स्वर लहरी में, चलो चले फूलों की घाटी में, नावों की नगरी में। सन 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 सनना सनना गाता फिरता गीत पवन, उड़ते हैं पंछी शैलानी, खिलता शालीमार चमन। भ्रमर बजाते शहनाई, किरणों की मालिन आई, झील किनारे वह डालिया पर धूप बिखरे बजरी में। जंगल जंगल होड़ लगी है, तितली और टिटिहारी है, कभी हवा आ जाती है, नई गजल गा जाती है। तब मखमली गलीचों पर कुछ मस्ती सी छा जाती है। मौसम कभी बदलता है, सपना कभी मचलता है, चरवाहे की वंशी छिड़ती नील गगन की छतरी में। पल छिन किसी बहाने से गुजरे हुए जमाने से, बस्ती करती बात जहाँ है दूर खड़े वीराने से। चश्मे जहाँ हिमानी है, फूल जहाँ रुमानी है, हिल हिल कर कहते पत्तों से चांद छुपा है बिजली में। जल में खिली रुबाइया, बजरों की अंगड़ाइया, चले शिकारे संग में चल दी बागों की परछाइया। प्रेम कथाएं विलन की कौन कहेगा था मन की, झोलम सोई तारों वाले नभ की नील मसहरी में। अमरनाथ की राहों में, शेषनाग की बाहों में, पश्मीना ध्वज फहर रहा है देवदारू की छाहों में। मन जिसका गंभीर है वह अपना कश्मीर है, दाग लगे ना देखो भारत की बर्फीली पगड़ी में। चलो चले फूलों की घाटी में, नावों की नगरी में। समझौती। पंक्ति 1। जहाँ बर्फ की राजकुमारी खोई है स्वर लहरी में, चलो चले फूलों की घाटी में, नावों की नगरी में। कवि कहते हैं कि आओ हम वहाँ चले जहाँ फूलों से भरी हुई घाटियां हैं और जिसे नावों की नगरी कहा जाता है। यह ऐसा प्रदेश है जो बर्फ से ढका रहता है। दूसरी पंक्ति। सन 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 सनना सनना गाता फिरता गीत पवन, उड़ते हैं पंछी सैलानी, खिलता शालीमार चमन। भ्रमर बजाते शहनाई, किरणों की मालिन आई, झील किनारे व डलिया भर धूप बिखेरे बजरी में। वहाँ सन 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 करती हुई चलती है। इससे ऐसा लगता है मानो गाने से स्वर उभर कर आ रहे हो। सैर सपाटे पर आए हुए लोग से उड़ते हुए पंछियों की तरह शालीमार बाग खिल जाता है। चारों ओर भौरों की गुनगुनाहट शहनाई से निकले हुए मधुर स्वर की तरह लगती है। यहाँ सुबह का दृश्य बहुत सुहाना लगता है। भोर में सूर्य की किरणें किसी मालिन की तरह लगती है। लगता है ये किरणें मालिन बनकर आई है और वे झील के किनारे अपनी दलिया से धूप निकल निकल कर बजरी पर बिखेर रही हो। तीसरी पंक्ति। जंगल जंगल होड़ लगी है, तितली और टिटिहरी है, कभी हवा आ जाती है, नई गजल गा जाती है। तब मखमली गलीचों पर कुछ मस्ती सी छा जाती है। मौसम कभी बदलता है, सपना कभी मचलता है, चरवाहे की वंशी छिड़ती नील गगन की छतरी में। यहाँ जंगलों में तितलियों और टिटिहरियों में होड़ लगी हुई है। जब हवा बहती है तो जंगलों से गजल के स्वर सुनाई देते से लगते हैं। जमीन पर दूर दूर तक फैली हुई दूब ऐसी लगती है मानो जमीन पर हरे रंग के कालीन बिछे हुए हो। यहाँ कभी मौसम बदल जाता है और कभी कल्पना में आए दृश्यों में बदलाव आ जाता है।
कहाँ चरवाहे की बंसी स्वर वातावरण में भिन जाते हैं। चौथी पंक्ति, पल छिन किसी बहाने से, गुजरे हुए जमाने से, पस्ती करती बात जहाँ है, दूर खड़े वीराने से, चश्मे जहाँ हिमानी है, फूल जहाँ रुमानी है, हिल हिल कर कहते पत्तों से, चांद छुपा है बदली में। यहाँ कहीं बस्ती है तो कहीं निर्जन स्थान है। वे एक दूसरे से संपर्क साधते हुए से लगते हैं। यहाँ ठंडे पानी के अनेक स्रोत हैं। समूची घाटी सुंदर कोमल फूलों से भरी हुई है। फूलों को देखकर लगता है जैसे वे अपने पौधों के पत्तों से बातें कर रहे हो कि देखो चांद बदलियों में लुप्त हो गया है। पांचवी पंक्ति, जल में खिली रुबाइयां, बजरों की अंगड़ाइया, चले शिकारे संग में चल दी बागों की परछाइया, प्रेम कथाएं भीलड़ की, कौन कहे गाथा मन की, झेलम सोई तारों वाले, नभ की नील मसहरी में। झीलों और सरोवरों के जल अटखेलियां करते से लगते हैं। उनके स्वर में रुबाइयों के सुनने का आनंद मिलता है। सरोवरों के जल में तैरते बजरे हिलते डुलते हैं तो वे अंगड़ाइयां सी लेती नजर आती है। पानी पर शिकारें चलती हैं तो पानी में आसपास बगीचों की परछाइयां दिखाई देती है। शिकारों के चलने पर ऐसा लगता है कि जैसे बागों की परछाइयां शिकारों के साथ चल रही हो। इस भूमि पर जगह जगह व्हीलण की प्रेम कथाओं के दर्शन होते हैं। ऐसे माहौल में अन्य कहानियों के बारे में सोचने का मौका ही नहीं मिलता। यहाँ झेलम नदी सितारे से सज्जित मसहरी में सोई सी लगती है। छठी पंक्ति, अमरनाथ की राहों में, शेषनाग की बाहों में, पश्मीना ध्वज फहर रहा है देवदारू की छाहों में। मन जिसका गंभीर है वह अपना कश्मीर है, दाग लगे ना देखो भारत की बर्फीली पगड़ी में। चलो चले फूलों की घाटी में, नावों की नगरी में। इस प्रदेश में अमरनाथ जैसी पवित्र गुफा और शेषनाग जैसा विशाल सरोवर है। पूरा प्रदेश देवदारू के बड़े बड़े वृक्षों से भरा पड़ा है। हमारा तिरंगा झंडा शान से फहरा रहा है। यह हमारा कश्मीर है। आज हमारे कश्मीर पर दुश्मन की कुटिल निगाहें हैं। समस्या जटिल है, पर हे वीर जवानों, तुम सतर्क रहो और इस बात का ध्यान रखो कि हमारे कश्मीर पर आंच न आने पाए। आओ फूलों की घाटी और नावों की नगरी में चले।